जावे। राजा की बेटी पद्मा कहिए मोर लार परनाई। अरे मोर जाए जंगल में मर गयो किस्मत पलटी खाई। अरे राजा भीषण राव कलेवा नगर कहिए मोर लारे परनाई और मोर जाए जंगल में मर गए किस्मत पलटी खाई। मेरी भाई शिव जी की ऐसी, मेरे भाई शिव जी की ऐसी मोर को मर समय को भरो कद पलटी मार जावे। समय को भरोसो कोनी कद पलटी मार जावे। आमतौर पर क्या होता है, जब कहीं बड़ा मेला होता है, बड़ा फंक्शन होता है, तो जो ट्रस्टी होते हैं उनके एकदम सर में दर्द हो जाता है कि पब्लिक को बिठा के पब्लिक को यहाँ रखे कैसे, पब्लिक को रोका कैसे जाए। इसलिए उनको नए नए तरीके अपनाने पड़ते हैं। लेकिन ऐसे लोगों को रोकना भी क्या जो भक्ति करने नहीं आए। एक समय था जब बूढ़िया 5 जना बीणों लेने बैठता और कोई पास में नहीं आता था, लेकिन उस समय भगवान को बहुत खुशी होती थी। तो दोस्तों, अगर वास्तव में भगवान को खुश करने आए हो ना, तो एक दो भजन जरूर सुने जाना, कहीं भी सत्संग हो। आज की बात ये छोटू आज है, कल नहीं, जिंदगी का क्या भरोसा, जाने कब निकल जाए। उन समय 5 बूढ़िया एक बीणों ले बैठता और 4 भजन सुनाता तो भगवान स्वयं प्रकट हो जाता। और आज रात भर माथू भंगो, भगवान प्रकट तो दूर की बात है, भगवान तो सुनता भी नहीं, हमारी ओर देखता भी नहीं, क्योंकि हम भगवान को रजाने के लिए नहीं, खुद रजने के लिए आए, खुद मस्ती करने के लिए आए, खुद मौज करने के लिए आए यहाँ पर। अब मिला कर केवे की बिणजारा, हे मत कर धनवंती धन रोगारी को बिणजारा, मत कर पितरा रो अभिमान जी। आया और माया दोनों बाबनी झुगड़ा में, अच्छा तो नहीं लागे इन्हें वार जी। हे हे सत्संग इसमें हरि का गुणगान हो। हाँ, हरि राम की पावन सत्संग इसमें हरि का गुणगान हो। मंदिर में कितनी प्यारी मूरत
राजन और नीर और शायर और सत्र रास्ते माथे चल अमर हो गया, वो आपस में एक जगह मिल गया। ये सब उस भगवान का, बस हमें उस बात की लगन होनी चाहिए कि मैं भक्ति करने के लिए आया हूं, तो आज बिल्कुल भगवान को लेके जाऊंगा अपने साथ। बाकी उसकी लीला का कोई पार नहीं है। ये शवरा थारी माया रो पायो कोनी पार जी, शवरा थारी माया रो पायो कोनी पार, वेद कोनी जाना वो दयालु दीना, ओ शवरा वेद कोनी जाना वो दयालु दीनाना। गौरा जाया बेलिया कमावे दिन ने रात जी, गौरा जाया बेलिया कमावे दिन ने रात, पूजा कर कर भेजे वो दयालु दीना। देखिए कभी सोचा है हम कितने स्वार्थी हैं, कितने प्रेम से वो हमारे खेत जोतता है। जब हमें लगता है कि अब वो काम का नहीं रहा तो हम उससे बेच देते हैं। ये परंपरा हम लोग चलाते आ रहे हैं। ये मेरे ऊपर भी लागू होता है, आपके ऊपर भी लागू होता है। छोटा सा बकरा होता है, जब इतना सा छोटा होता है कितना उसको प्यार करते हैं हम लोग, बहुत प्यार करते हैं उसको। जब वो थोड़ा बड़ा हो जाता है और लगता है कि ये बिकने लायक है तो उसको कटने के लिए बेच देते हैं। इतने हम स्वार्थी बन गए इंसान। तो एक गौरा जाया बेलिया कमावे दिन ने रात जी, गौरा जाया बेलिया कमावे दिन ने रात, पूजा कर कर भेजे वो दयालु दीनानाथ, अरे पूजा कर कर भेजे वो दयालु दीनानाथ। ईश्वरा थारी माया रो पायो कोनी पार, हरि राम जीरी माया रो पायो कोनी पार, भेद कोनी जानो दयालु दीनानाथ, ए भेद कोनी जाना वो दयालु दीनानाथ। मिरारी अर्ज बीनती, भाई मिरारी अर्ज बीनती, सुन जो सिरजनहार जी, भाई मिरारी अर्ज बीनती, सुन जो सिरजनहार, अरे मैं चरणारी दासी हो दयालु